एक बड़ा सफेद कबूतर एक हरे भरे मैदान में जाता है और वहाँ एक छोटा सा आम का पौधा लगाता है। वह रोज अपने मिट्टी के मटके से उस पौधे को पानी देता, उसकी देखभाल करता और प्यार से उससे बातें करता। धीरे धीरे वह पौधा बढ़कर एक घना आम का पेड़ बन गया। पेड़ पर पीले पीले रस भरे मीठे आम लटकने लगे। इतने सारे आम देखकर कबूतर की खुशी का ठिकाना नहीं था। लेकिन एक दिन जंगल से एक बड़ा जंगली हाथी वहां आ धमका। उसने आम खाने शुरू कर दिए और आम तोड़ते तोड़ते पूरे पेड़ को हिला डाला। पेड़ की शाखाएं टूट गईं, बहुत सारे आम जमीन पर गिर गए और पूरा पेड़ बर्बाद हो गया। कबूतर यह सब देखकर बहुत दुखी हो गया। वह चुपचाप पेड़ के नीचे बैठ गया और उसकी आंखों से आंसू बहने लगे, क्योंकि किसी ने उसके लिए लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया था।